हेलो दोस्तों, हम बात कर रहे थे कि बच्चे को खांसी क्यों होती है, पार्ट 2। अगर आपका बच्चा 6 मंथ से ऊपर है तो आप उसको दूध में चुटकी भर हल्दी मिलाकर दे सकते हैं। ये खांसी के टाइम पे बहुत रिलीफ करता है। आप एक रेमेडी और कर सकते हैं कि अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है तो आप उसे सूप दे सकते हैं, चिकन सूप इज़ बेस्ट। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप उसे वेज सूप दें। आप पूरे दिन बच्चे को गुनगुना पानी दें, तुलसी का काढ़ा बना के दें। सेकंड रेमेडी आपको क्या करनी है, अपने बच्चे को स्टीम देना है। आपको स्टीम देना है, आप स्टीम 1 दिन में 2 से 3 बार स्टीम दे सकते हैं। मार्केट में जो स्टीमर मिलते हैं, वो आप ले सकते हैं और रूम बंद करके स्टीमर चला दें। स्टीमर चलाने से क्या होगा कि पूरा बलगम मेल्ट होकर बच्चे के पॉटी के थ्रू बाहर निकल जाएगा।